ये देखिए आपको कौवा दिखाती हूँ। आपने तो कहानी सुनी होगी द थर्स्टी क्रो की। और ये कौवा जो है हमेशा आकर इस पानी में, मैं बकेट रखती हूँ पानी पीने के लिए, और हमेशा इस बकेट में कंकड़ डाल डाल के, ये कंकड़ हुआ चाहे जो भी हुआ सारे से डाल के, और ये देखिए नहाना चल रहा है इनका। और देखिए आवाज़ ही देने का काम करेंगे, यहीं से बैठकर काँव काँव अपना करते रहते हैं। और ये कहानी वाली झूठ बात नहीं है, सचमुच ये लोग डालते हैं कंकड़ पानी में। ये देखिए।